वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब आज माशाल्लाह मदरसा मंडी माशाल्लाह बकरी के रेट चेक करावांगे और बल्कि शौक ही तुहानू चेक करावांगे जनाब कैसे जानवर ने जो वाकिफकार होंगे थोड़े घने उन्होंने नंबर लवांगे वरना दूसरा नहीं लवांगे। ठीक है जी। बाकी फिर जो भी खरीदे अपनी जिम्मेवारी और अपनी शोल्टी से खरीदे, साड़ी कोई गारंटी या शोल्टी नहीं होनी। बाकी माशाल्लाह शौक चेक करवाने माशाल्लाह, यानी शौक आखिर माशाल्लाह खूबसूरती माशाल्लाह बकरे चेक कर सकते हैं। देख गई, चलो शुक्र है। मैंने बोला बकरा ही सेहत है माशाल्लाह। तो जनाब उस तो बाद माशाल्लाह तुहानू मंडी की पूरी अपडेट देने माशाल्लाह जानवर चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह खूबसूरत माशाल्लाह जानवर खड़े पे मक्खी चीने, लेकिन आजकल थोड़े जे मंदा भी ने फिर भी रेट काफ़ी इंक्रीज इन पर। रेट वाल तो टेंशन ही ना हो, रेट इन्हें घट तो देना महंगा दौर है फिर आजकल का तो नहीं पता है, लेकिन रेट बहुत इंक्रीज ज़्यादा इन पर। बाकी तुम शौक चेक करवा रहे हैं माशाल्लाह, कोई ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई, 5-7 मिनट की बनाई है जनाब। माशाल्लाह चेक कर सकते हैं, सोने सोने माशाल्लाह जानवर खड़े पे माशाल्लाह, क्या बात है माशाल्लाह। हुस्न चेक करें, पैदा की मोल करदा है कोई ना, मोल बंदा कोई नहीं जी, बंदा कोई नहीं है जी। बाकी जनाब हाँ गब बनता हाँ जी 1,65,000 रुपये तैयार है जी। 1,65,000 रुपये डिमांड है जी, सुमन तैयार है। नंबर ला जनाब, मोबाइल नंबर आ गए माशाल्लाह। बकरी चंगी हाइट का दी माशाल्लाह, 37-38 इंच की हाइट है माशाल्लाह। उस तो बाद मजीद भी माशाल्लाह तुम जानवर चेक करावांगे माशाल्लाह। 2 बच्चे की बकरी खड़ी है, काफ़ी तादाद माशाल्लाह जानवर इन पर विरा, लेकिन नंबर तो बार बार उन्होंने दे रहे हैं थोड़े जे वाकिफकार हैं, लेकिन फिर भी तुम अपनी जिम्मेवारी करनी, साड़ी गारंटी कोई नहीं होनी। बाकी माशाल्लाह ए सेट माशाल्लाह कमाल का ही नहीं, खूबसूरत माशाल्लाह सेट भी है, डिमांड ही मुनासिब उसी। बाकी जनाब माशाल्लाह काफ़ी तादाद है माशाल्लाह जानवर, बकरे भी माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। खूबसूरत तो खूबसूरत माशाल्लाह जानवर, क्या बात है। हुस्न चेक करो माशाल्लाह, क्या बात है। हुस्न दिल गमकार है माशाल्लाह, एक दूसरे चढ़ दे माशाल्लाह, सोने सोने जानवर है माशाल्लाह। फिर आज की डिमांड करते पे ने 1,80,000 सून वाली है, खाली है सून वाली माशाल्लाह जी। बकरी चेक करो माशाल्लाह, कमाल दी पाटे खूबसूरत माशाल्लाह, क्या बात है। ये कितना का दो सी बिरा 42 इंच माशाल्लाह हाइट, 42 इंच माशाल्लाह की हाइट ने 60 प्लस लंबाई है। 63 इंची टेप मार के ना तुम लै जाओ। अपनी रैश कितने बिरा बहावन नगर मुल्तानी चौक, ठीक हो गया जी। बिरा चेक कर सकते हैं। हुस्न माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह चीज़ ने। मजीद भी इंशाल्लाह तुम जानवर रेट चेक करवाने, जितनी कोशिश होगी तुम खूबसूरत माशाल्लाह जानवर रेट चेक करवाने माशाल्लाह। यह भी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। गबड़ा बकरी माशाल्लाह हैवी हाइट वाली वदीन पे जो हैवी कर दोगे ना माशाल्लाह, माशाल्लाह वो चीज़ है पे बिरा, क्या बात है। हुस्न माशाल्लाह चीज़ें खूबसूरत माशाल्लाह चीज़ें, ठीक है ना जी। बाकी जनाब मजीद भी तो चेक करवाने माशाल्लाह, इसके भी माशाल्लाह काफ़ी तादाद है माशाल्लाह जानवर खड़े पे खूबसूरत माशाल्लाह, ठीक है ना जी। क्या बात है यार, हुस्न क्या हुस्न माशाल्लाह। बाकी जनाब माशाल्लाह जी मदरसा मंडी अगर मक्खी चीना माल लगना तो मदरसा मंडी माशाल्लाह नंबर 1 इस गल तो नहीं पता है, ठीक है माशाल्लाह जी। काफ़ी तादाद है माशाल्लाह जानवर खड़े को नहीं बताते बेचने वास्ते, वो कठिया लाटा बनाई खड़ोते हैं माशाल्लाह जी। नंबर 1 माशाल्लाह पाठी ने पे कटी से की डिमांड कर ले रहे 1,15,000 देनी किन्ने दी है, देनी किन्ने दी है, लाख ही दे देगा। मोहब्बत प्यार है
लाख रुपए दी, लाख रुपए दे दे सर जी। खीरी पाठ ने 32 इंच आई हाइट है, 32 इंच। बाकी जनाब मजीद भी इंशाल्लाह पत्थर भी इन्होंने को खड़ी ने। क्या सुवन वाली है इनको कोई नहीं कितनी है ये पूरी लाड़ का की मोल करता है? 40 दे दे सर। 40 हज़ार रुपये की पूरी पत्थर दे देते हैं। ठीक है जी, 40 हज़ार रुपये। बाकी जनाब मजीद भी इंशाल्लाह तुहानू जानवर कस्टमर भी लगे उन्होंने। क्या बात है, खूबसूरती देखो माशाल्लाह। काफ़ी तादाद है पट्ठा माशाल्लाह, काफ़ी तादाद है, कम अज़ कम 30-40 पाठ माशाल्लाह इकट्ठी खलोती है। क्या खूबसूरत माशाल्लाह माट है। ये मदरसा नस्ल जितने के रंग हैं ना माशाल्लाह जी माशाल्लाह, सारे रंग ही मिच पाए गए। लो जनाब माशाल्लाह जी, इतनी कोशिश होती तो घटो घट 8 मिनट की वीडियो बनाई सही 8-8.5 मिनट की। बाकी माशाल्लाह जी दुध वाली बकरियाँ माशाल्लाह खड़ी होंगी। कलर क्वालिटी अच्छी खूबसूरत माशाल्लाह चीज़ें पे हैं। उसके बाद ही माशाल्लाह आ गई हैं। ना बिरा गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही है जनाब, लेकिन तो मंडी लभी सेट करवा रहे हैं नाल की रूटीन तो चल रही है कि जानवर का रेट काफ़ी नहीं है। इस बकरी छेड़ ला मतलब 1.5 लाख मांग रहे सर, इस बकरी छेड़ ला मतलब 1.5 लाख उत्ते मांग रहे, रेट बड़े नहीं। लेकिन जो भी खरीदे भाई अपनी शोल्टी दे, लेकिन आवना बेहतर है भैया। आओ इतने वेख के लै जाओ मेरे को, ठीक है ना जी, वेख के ले जाओ आवना सब तो बेस्ट है। बाकी जनाब वीडियो पसंद है वीडियो शेयर किया करो, मेरे चैनल फौजी गोट फार्म को सब्सक्राइब और नाल ही लाइक जरूर बेल आइकन में जरूर दबा दिया करो। किस तरह की खूबसूरत और प्यारी वीडियो बासानी बना तक पहुँच सकती है जनाब माशाल्लाह। मेरा 2 बच्चे वाली बकरी है, की मोल करता बना है और आई करे तुम्हें 95,000 रुपया ले ली, ले ला पिया क्या बकरी माशाल्लाह। इन्हें कोलू खुला में बिरा फाइनल किने दे से 85,000 रुपये दी। ठीक हो गया जी। लो जनाब माशाल्लाह आखिरी ना बकरी तो ना दीदार करा था माशाल्लाह के शौक वाली चीज़ें होंगी। बाकी जनाब वीडियो पसंद है वीडियो शेयर करो, मेरे चैनल फौजी गोट फार्म में सब्सक्राइब और नाल बेल आइकन जरूर दबा दो, किस तरह की खूबसूरत और प्यारी वीडियो बासानी तक पहुँच सके। ओके जनाब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।